हेलो गाइस। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने पिछली बार एक वीडियो में बताया था कि मैं मंगाने वाला वो दूसरे चैनल पे था, जेब्रॉनिक्स का मैकेनिकल कीबोर्ड। वैसे ये वायर वाला कीबोर्ड है और बजट के हिसाब से बहुत अच्छा है। 1.1400 या 300 में ये आ जाता है। अभी 300 में है, बाकी 400 तक आ जाता है। और ये काफ़ी बढ़िया भी, मेरे को उसका रेटिंग एक्सीलेंट लगा है। ओके, तो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। ओके, इसे अनबॉक्सिंग बहुत ज़्यादा ये क्या क्या चिपका देते हैं यार। ओके, तो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि ये कैसा है। पहला देखा जाए तो काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। जैसे इसका वेट और इसका फ्लैक्स काफ़ी अच्छा है। कीबोर्ड काफ़ी बढ़िया है और ये काफ़ी हल्का भी है और रखने के लिए तो काफ़ी बड़ा है। और अगर बात की जाए इसके अंदर के सामान की, तो यहाँ पे हमें मिलता है एक केबल और ये इसका साइड का है, तो ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है। तो अब इसे हम करते हैं साइड। तो अब हम कीबोर्ड लाते हैं और इसे हम टेस्टिंग करके देखने वाले। ऐसे मैं आपको बता दूं तो मैं इसे फ़ोन से भी चलाने वाला हूँ अभी, क्योंकि काफ़ी सारे बंदे को कमेंट रहता है कि भैया मेरे पास पीसी नहीं है, फ़ोन है, फ़ोन से होगा क्या। तो मैं इसके लिए इस बार फ़ोन से ही करने वाला हूँ। और इसका मैं अभी आप लोगों को साउंड सुनाता हूँ, साउंड देख लो। बढ़िया है। और अब मैं इसे कनेक्ट करने वाला हूँ। तो कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे एक केबल आता है। किसी भी केबल से, अगर आपने के पास चार्जर का केबल है वो, तो ये केबल खराब होने के बाद अपने मन से कोई मैकेनिकल केबल, मतलब अपने मन से कोई भी केबल लाके तुम अपने मन से अटैच कर सकते हो। और इसे मैं फोन के साथ करने का करता हूँ। पहले ओटीजी लगाएंगे, ओटीजी कनेक्ट करो और उसके बाद अपने फोन में लगा दो। और ऐसे मैं अब इसे ऑन करने वाला हूँ, तो देखते हैं कि ये क्या वर्क करता है। मुझे तो काफ़ी अच्छा इसका रेटिंग मिला है। और वैसे मैं इस पे कोई वीडियो बनाया हुआ नहीं था, तो मैंने सोचा कि मैं बना दूँ। तो देखते हैं क्या रिस्पॉन्स होगा। ओके, हाँ, तो ये देख सकते हो काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स है। और इसे मैं आपको अभी कीबोर्ड से लेकर के भी दिखाऊंगा। चलो हम लोग चलते हैं अब सीधा टाइपिंग में। गूगल में चले क्या, अच्छा रहेगा। गूगल में चलते हैं, पहले गूगल पे चलते हैं और हम टाइपिंग करके देखते हैं। कुछ भी टाइप करो, टाइपिंग। और इसका आरजीबी लाइट, जो कि देख सकते हो। और अब मैं इसका टाइपिंग दिखा देता हूँ। पूरा एक साथ इसका दाब सकने के बाद भी पूरा एक साथ इसका की प्रेस हो रहा है। इसका मतलब ये काफ़ी बढ़िया लगा मुझे। और इसका टाइपिंग क्या गजब टाइप हो रहा है। और हाँ, अगर आप लोगों को इसका लिंक चाहिए तो मेरे आपको मैं अपना लिंक दे दूंगा। और ये मेरे को काफ़ी बढ़िया लगा है भाई, इसका बजट के अनुसार ये काफ़ी बढ़िया है। और मैं बताऊँ तो ये मैकेनिकल कीबोर्ड काफ़ी बढ़िया है। पीछे में इसका जो यहाँ पे स्टैंड खोलने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया मेरे को, मैं बताऊँ तो इससे बहुत ज़्यादा मैं खुश हूँ। और ये मैकेनिकल कीबोर्ड मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है, क्योंकि ये टाइपिंग वेब हर एक चीज़ में अच्छा है। और गेमिंग के लिए तो एक नंबर कीबोर्ड मेरे को लगा है। आप लोग को क्या आती है कमेंट करो।